In the name of Jesus, praise the Lord. And today I'm once again here and I praise God and thank Him that He brought me again here. And I'm healthy and happy to be with you all. And today we will start our worship with the word of prayer. Dear Heavenly Father, we come to Thee, we praise You and thank You for this wonderful day You have given us, for this wonderful evening, dear Lord, and for the good health and for Your mercy and for Your grace and for Your deep love You have for us. Dear Heavenly Father, be with all of us and let Your Holy Spirit guide me and help me and guide each one of us to understand Your word. And I pray for Brother Anupam and Shabnamji. Bless them, dear Lord, and thank You for they have invited me on this page. And Lord, bless them amazingly because they are helping in spreading Thy word and gospel and Thy name throughout the world. For we ask all this in Jesus' precious name. Amen. So I hope all of you are well and in good health and you are rejoicing in the Lord also. And for the last few days, you were very happy and you were in a group in your family and enjoying yourself with all of them and with your friends also. So let us start our worship with the song. And this song all of you know, so you can sing along with me. Ginni ginni ke stuti karu bishumar tere dano ke liye ab tak tune sambhala mujhe apni baahon mein liye hue. गिन गिन के स्तुति करूं बेशुमार तेरे दानों के लिए अब तक तूने संभाला मुझे अपनी बाहों में लिए हुए. तेरे शत्रु का निशाना तुझ पर न होगा सफल. तेरे शत्रु का निशाना तुझ पर न होगा सफल. आँखों की पुतली जैसे वो रखेगा तुझे हर पल. आँखों की पुतली जैसे वो रखेगा तुझे हर पल. गिन गिन के स्तुति करूं बेशुमार तेरे दानों के लिए. आंधियां बन के आई जिंदगी के फिकर. आंधियां बन के आई जिंदगी के फिकर. कौन है तेरा खेवनहारा है भरोसा तेरा किधर. कौन है तेरा खेवनहारा है भरोसा तेरा किधर. गिन गिन के स्तुति करूं बेशुमार तेरे दानों के लिए अब तक तूने संभाला मुझे अपनी बाहों में लिए हुए. आए तुझे जो मिटाने विशस्त्र होगा बेअसर. आए तुझे जो मिटाने विशस्त्र होगा बेअसर. तेरा रचने वाला तुझ पर रखता है
अपनी नजर तेरा रखने वाला तुझ पर रखता है अपनी नजर गिन गिन के स्तुति करूं बेशुमार तेरे दानों के लिए अब तक तूने संभाला मुझे अपनी बाहों में लिए हुए गिन गिन के स्तुति करूं बेशुमार तेरे दानों के लिए अब तक तूने संभाला मुझे अपनी बाहों में लिए हुए गिन गिन के स्तुति करूं। एक और गीत हम गाएंगे All to Jesus I surrender, all to Him I freely give. I will ever trust and love Him in His presence daily live. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all to Jesus. I surrender humbly at His feet. I bow. Worldly pleasures all forsaken, take me, Jesus, take me now. I surrender all, I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all to Jesus. I surrender, make me Savior, solely Thine. Let the Holy Spirit witness, I am Thine and Thou art Mine. I surrender all, I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all to Jesus. I surrender, now I feel the sacred flame of the joy of full salvation. Glory, glory to His name. I surrender all, I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. We belong to Jesus, and Jesus loves us so much, and He keeps us. He keeps us in His heart. He keeps us as the cornea of His eyes, and such deep love like a sea He has in His heart. So what is our duty? What we should give? We should surrender to Him everything. We should surrender to Jesus, whole our life, whole our spirit, whole our heart, and everything what we have, we must surrender
to Jesus and to God. And now we will go into the service, into the word. And as you have seen, today's topic is abiding in Jesus or abide in Jesus. So we have to know how to abide in Jesus, how to live in Jesus, because Jesus lives in us. And we all have read in the Bible, the Bible says that we are the temple of the living God. We are the temple of the Holy Spirit. And at the same time, we have to abide in Jesus. Our connection is so close to each other that we cannot separate from each other. If we want to really love the Lord, if we want to really glorify the Lord, if we want to really live with Him in heaven, then our connection has to be very close. We have to be one, because the Spirit, what Jesus has, the same Spirit we too have. So this shows, this indicates that both of us are one. Both the Lord and we are one. So what a joy it is. He has made us so blessed that we belong to God, not only belong to God, but we are one with God. So now we will see how to abide in Jesus, because many times we don't know how to abide in Jesus. Many so-called Christians are nominal Christians. They don't know how to abide in Jesus, how to live in Jesus. Many of them, they don't know that Jesus lives in us and He longs to live in us. He longs to love us. He longs to care for us. He longs to bless us. Many of us don't know. So this is very important to know, because this is the only way to go to heaven. This is the only way to be with Jesus in heaven. When we know the Lord Jesus, when we abide in Him, then only we have the Jesus is the way to heaven. Jesus says that I am the way, truth and life. So we have to be very close to Jesus, and we have to hold Him tight. So we should never be apart from Him. And I was studying in the Bible, then I read that when we are born again, then we come to know Jesus. When we know Jesus, we are born again. Now, many people don't know that what is the meaning of born again. As Nathaniel said, that can I go to my mother's womb and be born again? When Jesus asked him to be born again, unless you born again, you cannot enter the kingdom of God. That time, Nathaniel asked this question. But Jesus said that this is your born again means being born in the Spirit. And that Spirit belongs to God. And when we are born again in the Spirit, we become the spiritual being and we become one with God. So that is the meaning of being born again. And now we will see that abiding in Jesus, what are the biblical verses which shows, which tells us that we belong to Jesus, how to abide in Jesus. First of all, the verse is taken from John, from the book of John 5:15. So John 5:15 mein aise likha hua hai ki main dakhlata hoon, main dakhlata hoon aur tum daliyan ho, jo mujh mein bana rehta hai aur main usme, woh bahut phal lata hai, kyunki mujhse alag hokar tum कुछ भी नहीं कर सकते। यदि कोई मुझ में बना ना रहे तो वो डाली के समान फेंक दिया जाता है और सूख जाता है, और उन्हें बटोर कर उन्हें आग में झोंक देते हैं और वो जल जाती हैं। So here so clearly it is written that we are the branches and
ही इज द वाइन, वी आर द ब्रांचेस। सो वेन वी आर द ब्रांचेस, जब हम डालियां हैं तो उन डालियों को क्या करना चाहिए, उन डालियों को वाइन में बने रहना चाहिए, वो पेड़ रूपी जो वाइन होता है जीसस में बने रहना चाहिए। और जब हम जीसस में बने रहते हैं तो हम बहुत फल लाते हैं। और हमने फ्रूट ऑफ द स्पिरिट के बारे में कई बार सुना है, हम बहुत सारे फल लाते हैं और एट द सेम टाइम हम बहुत लोगों को जीसस के करीब लाते हैं, जीसस के समीप लाते हैं। तो इस तरह से हम जो है वी आर अबाइडिंग इन जीसस। और अगर हम जीसस में अबाइड नहीं करते हैं, अगर हम उसके साथ नहीं रहते हैं, तो क्या होता है कि वो डाली सूख जाती है, वो डाली फेंक दी जाती है। और उस डाली के फेंकने से क्या होता है कि वो सूख के एक जलाने के लायक रह जाती है और उसको जला दिया जाता है, उसका कोई भी मूल्य नहीं रह जाता है। और ये बात जो है नरक के लिए कही गई है कि अगर हम जीसस क्राइस्ट के साथ अबाइड नहीं करते हैं, अगर हम गॉड के साथ अबाइड नहीं करते हैं, तो क्या होता है कि हम जो है वो एक सूखी डाली के समान है और जो कि नरक की आग में झोंक दी जाती है। क्योंकि एक दिन हम सबको इस दुनिया को छोड़ के जाना है, और जब हम इस दुनिया को छोड़ के जाते हैं तो हमारी आत्मा आइदर स्वर्ग में और नरक में जाती है। तो जब हम जीसस क्राइस्ट को उसके साथ बने रहते हैं तभी हम स्वर्ग के राज्य में प्रवेश कर सकते हैं। और अगर हम उसमें नहीं बने रहते हैं तो हम क्या होते हैं कि एक आग में झोंक दिए जाते हैं, और वो नरक की गंधक की आग में झोंक दिए जाते हैं और हमेशा हमेशा के लिए अनंत काल तक उसमें जलते रहते हैं। और मुझे ये जॉन 5:15 में एक वर्स बहुत अच्छी लगती है जो कि कहती है कि तुम मेरे बिना कुछ भी नहीं कर सकते हो। इट इज लाइक दिस, क्योंकि मुझसे अलग होकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते। तो जब हम एक बार यीशु मसीह को जान जाते हैं, जब हम एक बार उसको चख लेते हैं, तो हमें ऐसा लगता है कि हम उसके बिना कुछ भी नहीं कर सकते। हर काम करने से पहले हमें जीसस से पूछना पड़ता है, जीसस को बताना पड़ता है, जीसस अभी मैं बाहर जा रही हूँ, अभी मैं अपने कॉलेज जा रही हूँ, जीसस अभी मैं पढ़ाने जा रही हूँ, जीसस अभी मैं अपनी ड्यूटी पे जा रही हूँ, अभी मैं कार चलाने जा रही हूँ, अभी मैं ये काम करने जा रही हूँ, जीसस मेरे साथ होना। तो जीसस हर समय हमारे साथ होते हैं, तो हर समय हमको याद रखना है कि जीसस हमारे साथ हैं। और कोई भी काम शुरू करने से पहले हमको जीसस से बात करनी है और बोलना है कि जीसस हम ये करने जा रहे हैं। तो क्या हम याद रखते हैं, कभी कभी हम जल्दी में भूल जाते हैं कि हम क्या करने जा रहे हैं, और हमें जीसस से कहना है कि हम ये काम करने जा रहे हैं। हम कई बार भूल जाते हैं, कई बार हम याद भी नहीं करते हैं और ऐसे ही अपना काम शुरू कर देते हैं और कोई भी खतरे में भी अपने आप को डाल देते हैं। और तब भी हम अपने आप से उस खतरे से लड़ना चाहते हैं और हमें ये याद ही नहीं रहता कि जीसस ही हमको बचा सकते हैं। तो ये वर्ड्स हमको सिखाती है कि हम किस तरह से जीसस में अबाइड रह सकते हैं, हम किस तरह से जीसस में रह सकते हैं, क्योंकि हम उसकी डालियां हैं और हमें उसके साथ बने रहना चाहिए और बहुत सारे फल लाना चाहिए। और इसी तरह से लूक चैप्टर 2 वर्स 52 में लिखा हुआ है, और यीशु बुद्धि और डील डॉल में और परमेश्वर मनुष्यों के अनुग्रह में बढ़ता चला गया। मतलब यीशु मसीह जब पैदा हुए तो वो धीरे धीरे वो जैसे नॉर्मल इंसान बढ़ता है अपने फिजिकल रूप में और अपने मेंटल ग्रोथ और डेवलपमेंट में, उसी तरह यीशु मसीह भी बढ़ते रहे। लेकिन उनके मन में हमेशा हमेशा मनुष्य के लिए एक प्रेम और एक सांत्वना देने की इच्छा
और मनुष्य को हर तरह की शांति देने की इच्छा थी। प्रभु यीशु मसीह हमसे बहुत बहुत अधिक प्यार करते थे, इसीलिए तो उन्होंने अपने पिता परमेश्वर की आज्ञा मान के लिए इस दुनिया में आकर इतने दुख उठाए, क्योंकि वो हमको बचाना चाहते थे। उनके अंदर कंपैशन था, उनके अंदर बहुत सारा लव था, जैसे कि एक समुद्र की कोई सतह नहीं होती, समुद्र की जो डेप्थ को हम जान नहीं सकते, उतना ज्यादा लव प्रभु यीशु मसीह के दिल में हमारे लिए है। और फिर हम फर्स्ट जॉन 3:24 में देखते हैं, फर्स्ट जॉन 3:24 में, जो उसकी आज्ञाओं को मानता है वह उसमें और वह उनमें बना रहता है, और इसी से अर्थात उस आत्मा से जो उसने हमें दिया है, हम जानते हैं कि वह हमें हम में बना रहता है। तो यहाँ पे भी बहुत स्पष्ट रूप से कहा गया है कि जब हम उसकी आज्ञाओं को मानते हैं, कि बहुत सी आज्ञाएं बाइबल में दी गई हैं, पुराने नियम में और नए नियम में भी, और ऐसा लिखा गया, कई बार लिखा गया है कि हम सच्चे मसीही तभी हैं, हम सच्चे विश्वासी तभी हैं जब हम उसकी आज्ञाओं को मानते हैं। ये मतलब नहीं कि प्रभु हमसे प्यार करते हैं तो हम मनमानी करें, जो हमारा मन करता है वो हम करें, ऐसा नहीं है। हमको उसके प्यार का जो है, उसके उसके अथाह प्यार का फायदा नहीं उठाना है। बाइबल हमसे कहती है कि उसकी हर आज्ञा को मानो, वो पुराने नियम में जो दस आज्ञाएं दी गई हैं, हमें उनको मानना है, और जो आज्ञाएं और भी दी गई उनको मानना है, और जो नए नियम में प्रभु यीशु मसीह ने हमें आज्ञाएं दी हैं उनको भी मानना है। तो जब हम प्रभु यीशु मसीह की आज्ञाओं को मानते हैं तो उसका मतलब है हम प्रभु से प्यार करते हैं और हम प्रभु से डरते भी हैं। जब हम प्रभु से डरते हैं तभी जो है वो हमको अपनी आशीषें देता है। जब हम प्रभु से डरते हैं तभी हम उसकी आज्ञाओं को मानते हैं। जैसे एक छोटा बच्चा, जब उसके माँ बाप उसको बहुत प्यार करते हैं, बहुत ज्यादा, अपनी जान से ज्यादा प्यार करते हैं, लेकिन एट द सेम टाइम वो चाहते हैं कि उनका बच्चा उनकी आज्ञाओं को माने, और जब बच्चा उनकी आज्ञा को नहीं मानता है तो उनका दिल बहुत दुखी हो जाता है और उनको समझ में नहीं आता कि वो क्या करें। मतलब उनको बच्चे को सजा देना भी अच्छा नहीं लगता, मारना भी नहीं अच्छा लगता है। तो इसलिए कहने का तात्पर्य ये है कि जो बच्चे हैं उनको अपने माँ बाप की आज्ञा जैसे माननी चाहिए, तब माँ बाप उनसे उससे प्रसन्न रहते हैं। उसी तरह से जब हम परमेश्वर की आज्ञाओं को मानते हैं तो परमेश्वर भी हमसे बहुत प्रसन्न रहते हैं, और वो चाहते हैं कि हम हमेशा हमेशा उनके साथ रहें और उनकी आज्ञाओं को मानते हुए उनके साथ साथ चलें। क्योंकि जब हम उनकी आज्ञाओं को तोड़ देते हैं तो हम क्या होते हैं, परमेश्वर से अलग हो जाते हैं, और वो पाप का अंधकार हमको एक घाटी के समान परमेश्वर से दूर कर देता है। तो इसलिए उस पाप को, उस अनाज्ञाकारी हमारा नेचर है, उसको बीच में नहीं लाना चाहिए। ऐसा ना हो कि हम परमेश्वर से अलग हो जाएं, ऐसा ना हो कि हम परमेश्वर की हर आज्ञा को तोड़ते जाएं, एक बार उसको अपना के फिर भी हम उसकी आज्ञाओं को तोड़ते जाएं और परमेश्वर हमसे दुखी हो जाए। और जैसा कि रोमन्स 1 में लिखा हुआ है कि परमेश्वर कभी कभी इतना दुखी हो जाता है अपने संतानों से कि वो उनको उनके ऊपर छोड़ देता है। ऐसा ना हो कि परमेश्वर हमको छोड़ दे, क्योंकि हम परमेश्वर के बिना कुछ भी नहीं कर सकते हैं। आई वेलकम यू सिस्टर ग्रेस पैडन एंड आई एम ग्लैड, गॉड ब्लेस यू, एंड वी हैव टू love the Lord, we have to obey the Lord, and we have to walk with the Lord. When we walk with the Lord, then there are no chances to commit sin, because whenever we will go and make the sin, whenever we have the means of desire to do something wrong, God will tell us, no, it is wrong, don't do it, this is wrong, because the Holy Spirit will bring to our mind, to our heart, that this is wrong. You have read in the Bible
गॉड हैज टॉक्ड टू यू, गॉड हैज टोल्ड यू कि ये गलत है, इसको ऐसे मत करो। तो जब हम उसकी आवाज को सुनते हैं और हम फिर वो गलत काम नहीं करते हैं और परमेश्वर उससे बहुत ज्यादा प्रसन्न होते हैं। अब जो नेक्स्ट वर्स है वो गलेशियन चैप्टर 2:20 से ली गई है, गलेशियन 2:20। इसमें ऐसे लिखा हुआ है कि मैं मसीह के साथ क्रूस पर चढ़ाया गया हूँ, अब मैं जीवित ना रहा पर मसीह मुझ में जीवित है, और मैं शरीर में अब जो जीवित हूँ तो केवल इस विश्वास से जीवित हूँ जो परमेश्वर के पुत्र पर है, जिसने मुझसे प्रेम किया और मेरे लिए अपने आप को दे दिया है। तो कितनी सुंदर वचन है ये कि अब मैं जीवित नहीं रहा, क्योंकि जब मसीह को, यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ाया गया था तब मैं भी उसके साथ क्रूस पर चढ़ा, और जब मसीह यीशु जीवित हुआ तो मैं भी उसके साथ जीवित हो गया, और अब मैं नहीं बल्कि मसीह मुझ में जीवित रहता है, मतलब परमेश्वर यीशु मसीह मेरे अंदर जीवित रहता है। तो हमें अपने सारे मनुष्यत्व की जो भावनाएं हैं, मनुष्यत्व के काम हैं, जो गलत काम है, गलत विचार हैं, और जो ये दुनिया की लालसाएं हैं, दुनिया के पाप हैं, इन सब को छोड़ना है, क्योंकि अब हम नहीं जीते बल्कि यीशु मसीह हम में जीता है। तो क्या यीशु मसीह कोई ऐसा पाप किया? बाइबल कहती है कि यीशु मसीह निष्पाप था, और वो बिना पाप के ही उसने अपनी जान सूली पर दी। तो यीशु मसीह ने कोई भी पाप नहीं किया, और जब यीशु मसीह हमारे अंदर रहता है, जब हम मसीह यीशु में जीते हैं, तो हमें भी कोई पाप नहीं करना चाहिए। हम मनुष्य हैं, कई बार जो है हम टेम्पटेशन में जाते हैं, कई बार हम कोई गलत काम करना चाहते हैं, लेकिन हमें यह याद रखना चाहिए कि नहीं, मैं नहीं, यीशु मसीह मुझ में रहता है, और वो कोई गलत काम नहीं कर सकता है। और कई बार जब मेरे मन में कोई गलत विचार आता है तो परमेश्वर मुझसे कहता है, नहीं रेणुका, तुम्हें ये काम नहीं करना है, तुम मेरी बेटी हो और तुमको जो है मेरी आज्ञा को मानना है, और तुम्हें इस संसार के निमित्त नहीं चलना है बल्कि मेरी आज्ञाओं को मानते हुए, मेरा भय मानते हुए तुमको चलना है। और जब मुझसे कोई गलती हो जाती है तो मुझे अच्छी तरह पता है कि मुझे उसका जो परिणाम है वो जरूर मिलता है। और कई बार मेरे साथ हुआ ऐसे कि मैंने अनजाने में कोई गलती कर दी, और उस समय मैं भूल गई कि प्रभु यीशु मसीह ने ऐसा कहा था, वो मेरे साथ है, और उसका परिणाम जो है बहुत बुरा हुआ। और फिर मुझे रियलाइज होता है कि हाँ, मैंने ये गलती की थी, हाँ मैंने प्रभु यीशु मसीह की आज्ञा को तोड़ा था, और इसलिए वो मुझे चिताना चाहता है कि ये तुमने गलत काम किया है और आगे से ऐसे फिर कभी नहीं करना। जैसे कि उसने उस पापिन नारी को कहा था कि जा, मैं भी तुझे दंड की आज्ञा नहीं देता हूँ, और तू फिर से ये पाप कभी ना करना। तो पाप कोई भी हो सकता है, जब हम उस पाप को करते हैं तो हमको प्रभु यीशु मसीह के सामने गिड़गिड़ा के माफी मांगना चाहिए, और हमें उससे माफी मांग के उसके सामने अपना सर झुकाना चाहिए। और वो इतना दयालु है, इतना ज्यादा वो कंपैशनेट है कि वो हमको माफ कर देता है, और फिर अपनी प्रेजेंस में, अपनी उपस्थिति में ले जाता है, क्योंकि हम उससे दूर जाके नहीं रह सकते। जब हम उससे दूर हो जाते हैं तो हमारा मन अशांत हो जाता है, हमारे मन में तरह तरह के विचार आने लगते हैं, और हमें लगता है कि हम बीमार पड़ गए हैं और हमारे अंदर जीवन ही नहीं रह गया है। तो इस तरह जब हम एक बार प्रभु को चख लेते हैं तो हम उसके बिना नहीं रह सकते हैं, हम उससे दूर जाकर नहीं रह सकते हैं। तो गलेशियन 2:20 जो है ये बहुत अच्छी शिक्षा हमको देता है कि हमें हमेशा याद रखना चाहिए कि प्रभु यीशु मसीह हमारे अंदर जीवित रहता है। और जब जब मैं सीएमसी लुधियाना में पढ़ रही थी, तब उस समय
हमारे एक टीचर ने हमें सिखाया था कि जब भी तुम्हारे सामने कोई बुरी परिस्थिति आए या कोई तुमको बुरा कहे या तुमसे कोई झगड़ा करे या तुमको तुम्हें नुकसान पहुंचाए तो तुम्हें उसका बदला नहीं लेना चाहिए, बल्कि तुम्हें अपने आप से ये क्वेश्चन पूछना चाहिए कि अगर प्रभु यीशु मसीह मेरी जगह में होता तो वो क्या करता। क्योंकि प्रभु यीशु मसीह मेरे अंदर है, तो अगर वो प्रभु यीशु मसीह मेरी जगह में क्या करता, तो आप सोच सकते हैं कि प्रभु यीशु मसीह कभी भी बुरा नहीं चाहेगा। वो कभी नहीं चाहेगा कि हम किसी के लिए बुरा कहें और या किसी की बुराई का हम बदला लें, क्योंकि वो कहता है कि अपने दुश्मनों के लिए भी प्रार्थना करो, जो तुम्हारे बुरा करते हैं उनके लिए भी अच्छा करो, जो तुम्हें तुम्हारे दुश्मन है उनको भी तुम भोजन दो, जो तुम्हारे सामने प्यासे आते हैं उनको पानी पिलाओ, तो उनके सिर पर जो है वो कोयले के धधकते हुए कोयले के जैसे अंगार बैठेगा। तो हमें जो हमसे बुराई करता है हमें उसकी अच्छाई ही करनी चाहिए, नहीं वो हम अपनी शक्ति से अपनी सामर्थ्य से नहीं कर सकते, लेकिन वो हम प्रभु यीशु मसीह की सामर्थ्य से जरूर कर सकते हैं। और हम राजा भाई भट्टाचार्य जी को आमंत्रित करते हैं। प्रेज द लॉर्ड, गॉड ब्लेस यू। और हम अपने अपनी सामर्थ्य से कुछ भी नहीं कर सकते हैं। आपने देखा कि दुनिया में कितने बुरे लोग हैं और कितनी लड़ाइयां होती हैं, लोग कितना आपस में एक दूसरे को मारते हैं, कूटते हैं, गालियां देते हैं, एक दूसरे की बुराई करते हैं और एक दूसरे का बुरा चाहते हैं। तो जब हम एक बार प्रभु यीशु मसीह में आ जाते हैं तो ये सारी बुराइयां हमें त्याग देती हैं, ये सारी बुराइयां हमसे दूर चली जाती हैं। और हमको यही कोशिश करनी चाहिए कि कोई भी बुराई और शैतान का कोई भी विचार, कोई भी पाप हमारे अंदर ना आए, जबकि वो एक शेर, एक सिंह की नाई जो है वो इस खोज में रहता है कि वो किस तरह से हमसे पाप करवाए। लेकिन हमको प्रभु यीशु मसीह के नाम में उसको डांट देना चाहिए, उसको दूर भगा देना चाहिए, एंड ही विल फ्ली फ्रॉम यू, क्योंकि बाइबल कहती है कि शैतान को डांट दो और वो तुमसे दूर भाग जाएगा। तो ये हो गया पहला साइन फॉर अबाइडिंग इन जीसस। जब हम जीसस में अबाइड करते हैं तो ये सारी चीजें हमारे साथ होती हैं और हमारे साथ होनी चाहिए। और जो सेकेंड साइन है फॉर अबाइडिंग इन जीसस, वो सेकेंड साइन है वॉक इन द स्पिरिट। वॉक इन द स्पिरिट मीन्स जब हमने एक बार यीशु मसीह की आत्मा को ग्रहण कर लिया है, जब एक बार हमारे जीवन में पवित्र आत्मा आ गया है, तो हमको उसी स्पिरिट के साथ वॉक करना चाहिए। जैसे जैसे हमको स्पिरिट बताता है हमें उसी रास्ते पर चलना चाहिए। और ये तो हमने कई बार नोटिस किया होगा कि जब हम किसी रास्ते पे जा रहे होते हैं, जब हम कोई काम कर रहे होते हैं, तो हमको अपने मन में से एक धीमी सी आवाज आती है कि तुम ऐसे नहीं ऐसे करो, ऐसे नहीं वैसे करो। और वो जो धीमी आवाज है वो पवित्र आत्मा की होती है, जो हमको सिखाती है कि तुम इस तरह से करो। और वो हमको बुराई से बचाती है, वो हमको पाप से बचाती है और वो हमको सही रास्ते पर ले जाती है। तो हमें हमेशा अपने कान खोल के रखने चाहिए, अपने दिलों के द्वार को खोल के रखना चाहिए कि हे प्रभु, हमसे पवित्र आत्मा इस समय क्या कहता है। क्योंकि जब हम प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण करते हैं तो उस समय पवित्र आत्मा एक सील के समान हमारे ऊपर लग जाती है, एक सील के समान हमारे अंदर आ जाती है और वो कभी हमें छोड़कर नहीं जाती है। और इसमें गैलेशियन 5:16-17 में लिखा हुआ है, पर मैं कहता हूँ आत्मा के अनुसार चलो तो तुम शरीर की लालसा किसी रीति से पूरी नहीं करोगे, क्योंकि शरीर आत्मा के विरोध में और आत्मा शरीर के विरोध में काम करता है और ये एक दूसरे के विरोधी हैं, इसलिए कि जो तुम करना चाहते हो वो ना करने पाओ। तो हम एक द्वंद हमारे जीवन में चल रहा होता है, जब हम बचपन से बड़े होते हैं तो हम कई बार ऐसी परिस्थितियों में पड़ते हैं कि हमारा कुछ मन करता है करने के लिए लेकिन वो काम गलत है
और उसी समय परमेश्वर हमसे कहता है कि नहीं ये काम गलत है, लेकिन हम वो काम करना चाहते हैं। तो इस तरह से क्या होता है, वो युद्ध हमारे मन में चलता रहता है। जब हम छोटे होते हैं तो कई बार ऐसे होता है कि हम सोचते हैं हमारे पास चॉकलेट खाने के लिए पैसे नहीं है, चलो क्यों ना मम्मी के पर्स में से हम पैसे चुरा लें और जाके चॉकलेट खा लें। लेकिन अंदर ही अंदर क्योंकि संडे स्कूल की टीचिंग हमारे अंदर हमारे दिमाग में होती है, तो हमें याद आता कि नहीं नहीं चोरी करना पाप है, हम मम्मी से मांग सकते हैं पैसे पर चोरी नहीं करना चाहिए। तो इस तरह से वो युद्ध जो है हमारे मन में चलता रहता है। अगर हम पाप में गिर जाते हैं, अगर शरीर के अभिलाषा में गिर जाते हैं, तो हम पैसे चुरा लेते हैं, लेकिन साथ में हमको गिल्टी फीलिंग भी होती है। और अगर हम मम्मी से पूछ लेते हैं और पैसे ले लेते हैं उस मदर से मांग के, तो हमें एक शांति मिलती है, खुशी होती है, और उस चीज को इंजॉय करने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरह से जो द्वंद्व है हमारे मन में, दो तरह के पशु हमारे, एक पशु होता है और एक पवित्र आत्मा होता है, मतलब एक शैतान है एक पवित्र आत्मा है, दोनों में युद्ध चलता रहता है। और ये युद्ध जो है शरीर और आत्मा के बीच में होता है। तो अगर हम वचन में बने होंगे, अगर हम प्रभु यीशु मसीह के नजदीक रहेंगे और उसका आत्मा हमारे अंदर होगा और हम उसको हमेशा के लिए उसको प्राथमिकता देंगे, तो हम हमेशा अपनी आत्मा को ही प्राथमिकता देंगे और सदैव अच्छा काम करेंगे, कोई गलत काम नहीं करेंगे। और ये प्रैक्टिस करने में भी हमको बहुत समय लगता है, ये नहीं कि एक दिन में हम बहुत अच्छे बन जाते हैं, एक दिन में हम बहुत पवित्र बन जाते हैं। हमको ये सब सीखने में समय लगता है, हमें प्रभु के करीब रहना पड़ता है, उसका वचन पढ़ना पड़ता है। बचपन में संडे स्कूल, फिर बड़े होकर हमको बाइबल स्टडी, फिर चर्च जाना होता है, और लोगों की जो पवित्र लोग हैं, जो प्रभु के लोग हैं, उनकी संगति में रहना पड़ता है, और पवित्र आत्मा हमसे क्या कहती है उसकी आवाज सुनकर हमको काम करना होता है। और सबसे बड़ी बात है कि परमेश्वर का भय हमारे दिल में हमेशा रहना चाहिए और उसकी आज्ञाओं का पालन हमें हमेशा करना चाहिए। अब जेम्स 4:4 में लिखा हुआ है, हे व्याभिचारियों, क्या तुम नहीं जानते हो कि संसार से मित्रता करना परमेश्वर से बैर करना है? अतः जो कोई संसार को मित्र होना चाहता है, वो अपने आप को परमेश्वर का बैरी बनाता है। यहाँ भी बहुत क्लियरली लिखा है कि जो लोग बुरे होते हैं, व्यभिचारी होते हैं और बुरे काम करते हैं, वो क्या होते हैं कि परमेश्वर की मित्रता से दूर हो जाते हैं, और क्योंकि वो परमेश्वर की आज्ञाओं को नहीं मानते और वो पाप की खाई जो है वो बढ़ती जाती है और वो परमेश्वर से दूर हो जाते हैं। तो जो परमेश्वर के करीब रहना चाहते हैं, उनको परमेश्वर से मित्रता रखने के लिए पाप से दूर रहना चाहिए। फिर मैथ्यू 16:26 में लिखा हुआ है, यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्त कर ले और अपने प्राण की हानि उठाए, तो उसे क्या लाभ होगा? वह मनुष्य अपने प्राण के बदले क्या देगा? तो अगर हम पूरे संसार को प्राप्त कर लें, बहुत आप देखते हैं कई लोग कितने रिच होते हैं, दुनिया में सबसे रिच मैन, हमारे भारत में सबसे रिच मैन, और किसके पास कितना सोना है, कितना चांदी है और कितना धन है, ये सब हम सुनते रहते हैं और हम सोचते हैं कि ओ ये आदमी तो बहुत ज्यादा ही रिच है। लेकिन अगर उसने परमेश्वर को नहीं माना, अगर उसने परमेश्वर का भय नहीं माना है, अगर उसने यीशु मसीह को नहीं जाना, उसको नहीं अपनाया, पवित्र आत्मा के चलाए हुए नहीं चला है, तो क्या हुआ, उसने अपनी आत्मा को खो दिया है। और हम सबको पता है कि ऐसे व्यक्ति की आत्मा कहाँ जाएगी, क्योंकि दुनिया में तो उसने सब कुछ पा लिया, लेकिन उसने
उसने क्या है अनंत जीवन में क्या पाया, वही गंधक की धधकती हुई आग उससे उसको क्या मिला, उसने अपनी आत्मा को खो दिया। तो मेरे प्रियो, इस दुनिया के शान शौकत में, इस दुनिया के धन दौलत में अपने दिमाग को ना लगाएं, जो भी हमारे पास है उसमें हम संतुष्ट रहें, क्योंकि बाइबल हमसे कहती है कि तुम्हारे पास जो भी है उसमें तुम संतुष्ट रहो और अपने परमेश्वर को धन्य कहो। और आपने देखा होगा कि बाइबल में एक विधवा का वर्णन है जो कि चर्च में केवल दो दमड़ी डालती है चर्च में जाके, और उसको प्रभु यीशु मसीह धन्य कहता है, जबकि वो कितनी गरीब होती है, एक विधवा होती है, फिर भी प्रभु यीशु मसीह कहता है कि ये जो स्त्री है इसने तो अपना सब कुछ खुदा को दे दिया, इसने जितनी भी इसकी अर्निंग थी, जो कुछ भी इसके पास था, उसने सब कुछ दे दिया है। तो उस गरीब स्त्री का स्थान कहाँ होगा? परमेश्वर के पास होगा। जबकि दुनिया में वो इतनी गरीब है, लेकिन वहां पर वो कितनी अमीर होगी, सारे दूतों के साथ यीशु मसीह के सामने, परमेश्वर के सामने होगी। इसी तरह लाजर, जो कि दुनिया में इतना गरीब था, जो कि उस अमीर आदमी के झूठन खाता था, और वो जो है उसने कभी अच्छा खाना नहीं, अच्छी चीज नहीं देखी, अच्छे कपड़े नहीं पहने, लेकिन वो कहाँ था? वो अब्राहम की गोद में था, क्योंकि परमेश्वर को वो प्यार करता था, उसने कोई गलत काम नहीं किया था और वो परमेश्वर की गोद में था। तो हमें इस तरह से सोचना चाहिए कि हम अगर इस दुनिया में गरीब हैं तो क्या हुआ, ये दुनिया जो है ये 70-80 साल के लिए ही है हमारे लिए, और उसके बाद तो हमारे लिए अनंत जीवन है। तो हमें परमेश्वर के साथ उस अनंत जीवन के बारे में सोचना चाहिए। और अगर परमेश्वर हमको धन देता है तो उसमें भी कोई बुराई नहीं है, क्योंकि जब वो हमें धन देता है तो उसमें वो कोई बुराई नहीं डालता है। और मैथ्यू 6:19-21 में लिखा हुआ है, अपने लिए पृथ्वी पर धन इकट्ठा मत करो, जहाँ कीड़ा और काई बिगाड़ते हैं और जहाँ चोर सेंध लगाते हैं और चुराते हैं, परंतु अपने लिए स्वर्ग में धन इकट्ठे करो, जहाँ ना तो कीड़ा ना कोई काई बिगाड़ते हैं और जहाँ ना तो चोर सेंध लगाते हैं और ना चुराते हैं, क्योंकि जहाँ तेरा धन है वहाँ तेरा मन भी लगा रहेगा। तो इससे मुझे बाइबल की वो बात याद आ जाती है जो कि जेनेसिस में पढ़ी है, कि जब सोदोम एंड गोमोरा को खुदा ने जला दिया था उनके पापों के कारण, तो लूत और उसकी पत्नी और दो बेटियों को उसने कहा था कि तुम ये देश छोड़कर यहाँ से जल्दी से निकल जाओ, लेकिन वो पीछे मुड़कर मत देखना। लेकिन लूत की पत्नी ने, जो कि जिसका मन धन में था, जिसका मन जो था अपनी अपनी अच्छी अच्छी चीजों में, अपने अच्छे घर में, अपने अच्छे अच्छे धन दौलत में था, उसने पीछे मुड़ के देख लिया और वो नमक का खंभा बन गई। सो जब हम परमेश्वर की आज्ञा को नहीं मानते हैं, जब हमारा मन जो है धन में, धन दौलत में लगा रहता है, तो हम क्या करते हैं, हम अपने पीछे की लाइफ को देखते हैं और आगे जो हमारे लिए ग्लोरी है परमेश्वर की, उसको हम भूल जाते हैं और हम जो है वो नाश हो जाते हैं। इसी तरह से नौमी की एक बहू, जो कि नौमी के साथ थी, रूत तो नौमी के साथ रही, लेकिन दूसरी बहू उसकी जो थी वो अपने देश को लौट गई, क्योंकि उसने सोचा कि मेरे देश में तो बहुत बहुत धन दौलत है, मेरे देश में मेरे सारे रिलेटिव्स हैं और मेरे लिए सब कुछ अच्छा है, और वो वहां पर लौट गई। लेकिन रूत अपनी सास के साथ रही और उसको परमेश्वर ने कितना धन्य कहा और उसको भी कितनी आशीषें दी। तो मेरे प्रियो, हम जब परमेश्वर के साथ चलते हैं, उसकी आज्ञाओं को मानते हैं और हम आगे ही आगे परमेश्वर की ओर देखते हैं, हम अपना फोकस परमेश्वर की ओर लगाते हैं, तो परमेश्वर हमको बहुत आशीषें देता है, वो हमको अपनी आंखों से ओझल नहीं होने देता है।
और थोड़ा सा हंसाने के लिए मैं गंगानगर की एक बात बताना चाहती हूँ। जब मैं गंगानगर में सर्विस करती थी, ये राजस्थान में एक जगह है गंगानगर, तो वहां पर क्या हुआ कि एक बार बहुत बड़ी बाढ़ आई, क्योंकि वहां पर जो ये सीवेज सिस्टम है वो अच्छा नहीं है, तो जरा सी बारिश होने से वहां बाढ़ आ जाती है। तो एक बार ऐसा हुआ कि बहुत ज्यादा बाढ़ आई और वहां पर एक बैंक है, ओबीसी बैंक है, ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स, जहां पर मेरा भी खाता खुला हुआ था। तो हुआ क्या कि वो बैंक भी डूब गया पानी में और उसके सारे नोट जो थे, नोट्स वो बाढ़ के ऊपर तैर रहे थे। तो एकदम ये सच्ची बात है और ये न्यूज़पेपर में भी आया था, और उस बैंक का सारा पैसा जो है वो बाढ़ में बह गया। तो आप सोच सकते हैं कि ये जो धन है, जो दुनियावी धन है, इसको कभी भी कुछ भी हो सकता है, पर क्या कोई हमारी आत्मा को जो परमेश्वर में है उसको मार सकता है? क्या हमारे उस धन को जो परमेश्वर के पास हमारे लिए है उसको कोई क्या ले सकता है? जो परमेश्वर ने हमारे लिए मुकुट बनाया है, हम जिस इस दौड़ में अगर हम सफल होंगे इस दुनिया में रहकर, तो वो मुकुट वो हमको खुद पहनाएगा। तो वो धन, उस धन के आगे क्या कोई धन की तुलना हम कर सकते हैं? तो परमेश्वर हमसे बहुत बहुत अधिक प्यार करता है। तो हमने सेकेंड पॉइंट देखा कि हम अब कैसे परमेश्वर में रह सकते हैं, और थर्ड पॉइंट है कि बेरिंग द फ्रूट ऑफ द स्पिरिट। तो ये फ्रूट ऑफ द स्पिरिट आप सबको पता है कि ये लिखा हुआ है गलेशियन 5:22-23 में, जो कि है प्रेम, आनंद, शांति, धीरज, कृपा, भलाई, विश्वास, नम्रता और संयम। तो जब हम परमेश्वर के करीब रहते हैं तो ये सारे फ्रूट्स, ये सारे फल हमारे अंदर होने चाहिए। और अगर हम सच्चे विश्वासी हैं और परमेश्वर के साथ चलने वाले हैं, तो ये सारे फल हमारे अंदर नजर आएंगे। लोग हमें देखेंगे और ये फल देखेंगे और वो कहेंगे, हाँ ये व्यक्ति सचमुच में परमेश्वर का जन है। और हमको हर एक फल को प्रैक्टिस करना है, क्योंकि इजी ये बहुत आसान नहीं है कि एक दिन में हमारे अंदर सेल्फ कंट्रोल आ जाए, एक दिन में हमारे अंदर पेशेंस आ जाए, प्यार आ जाए। हमको ये डेवलप करना है प्रभु यीशु मसीह के साथ में रहकर, उसके वचन को पढ़कर, जैसे कि हमने पहले देखा। तो ये सारे फल हमारे अंदर नजर आने चाहिए, और जब ये सारे फल हमारे अंदर नजर आते हैं तभी हम सचमुच में विश्वासी होते हैं। और हमारा कैरेक्टर जो है एक विश्वासी का कैरेक्टर होता है, जो कि हमने दो तीन दिन पहले सीखा था कि एक विश्वासी का कैरेक्टर कैसा होना चाहिए। और जब हम परमेश्वर के राज्य की खोज करते हैं तो परमेश्वर हमको सब कुछ दे देता है, क्योंकि उसने कहा है, बाइबल में लिखा हुआ है 6:33 मैथ्यू में, सीक ही फर्स्ट द किंगडम ऑफ गॉड एंड ऑल दीज थिंग्स शैल बी एडेड अन टू यू। तो ये नहीं कि गॉड हमको गरीब रखना चाहता है हमेशा, गॉड हमको सब कुछ देना चाहता है, लेकिन हमारे अंदर उसके राज्य की खोज करना पहले होना चाहिए, और हमारी धार्मिकता उसके प्रति होना चाहिए, और उसका भय हमारे अंदर और उसके लिए अतः प्रेम होना चाहिए, तब वो हमको सारी चीजें देने के लिए तैयार तत्पर रहता है, क्योंकि हम उसकी संतानें हैं। और कौन माँ बाप चाहते हैं कि उनकी संतानों को अच्छी चीजें ना दें? तो इसलिए हमने ये जो लेसन आज सीखा है, इससे मुझे भी बहुत ज्यादा शिक्षा मिली है, और मैं सोचती हूँ कि आप लोग ने भी बहुत आनंद इससे उठाया होगा और बहुत कुछ सीखा होगा। और परमेश्वर हमसे बहुत प्रेम करते हैं, और उनके यीशु मसीह के साथ अबाइड रहने के लिए हमको ये सारी चीजों का पालन करना चाहिए, और उसके पवित्र आत्मा की बात को हमेशा सुनना चाहिए। और आइए हम प्रार्थना करें।
प्यारे पिता परमेश्वर, हम आपका धन्यवाद करते हैं इस सुंदर वचन के लिए जो आपने हमको दिया, और इन सुंदर शिक्षाओं के लिए प्रभु जी जो आपने अपने वचन में से हमको दी। और प्यारे प्रभु जी, आप हमसे इतना अधिक प्रेम करते हैं, इसके लिए हम आपका धन्यवाद देते हैं। प्रभु जी, हमारे अंदर जो भी कमियां घटियां हैं उनको दूर कर दे प्रभु यीशु मसीह के नाम में। और हमने जो भी पाप किए, हमसे जो रोज बरोज छोटे मोटे बड़े पाप होते हैं, उन सबको क्षमा कीजिए प्रभु जी। और हमारे और आपके इस वचन को जितने लोगों ने सुना है और बाद में सुनेंगे, उनको बहुत आशीष दे। और प्रभु जी, हम विनती करते हैं ब्रदर अनुपम और शबनम जी के लिए और उनके परिवार के लिए कि उनको बहुत आशीष दे, जैसे कि उनके पेज के द्वारा कई लोग प्रभु के वचन को सुनते हैं और उनके जीवन में बदलाव आते हैं। प्रभु जी, इससे बहुत ज्यादा बरकतें हों और उनके उनके घर में, उनके मन में और उनके स्वास्थ्य में बढ़ोती हो। प्यारे प्रभु जी, अब इस विनती को हम अपने प्यारे प्रभु यीशु मसीह के नाम में मांग लेते हैं, आमीन। तो आप सबको साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एजरा सिंह जी, सिस्टर बर्डन एंड राजा भाई एंड मेरे अपने भाई विनय जोसेफ और नाम तो मुझे नहीं दिख रहे हैं, लेकिन मुझे लग रहा है कि आप लोग पीछे से जरूर देख रहे हैं। आप सबको खुदा बहुत आशीष दे। जय मसीह की और प्रेज द लॉर्ड।